अस्सलाम वालेकुम, गुड मॉर्निंग एवरीवन। वालेकुम अस्सलाम सर, हाउ आर यू सर? आई एम फाइन, थैंक यू। व्हाट्सएप कुछ अपडेट्स हैं आप लोगों के? आई डोंट नो, स्लोली स्लोली पीपल आर गोइंग डाउन। So I think these days are off at college or still classes are going on? Holidays, sir. Holidays going on. अच्छा, सो कुछ बताना है या डिस्कस करना है, और शैल वी गो ऑन टू द नेक्स्ट? बिकॉज़ आई थिंक मोर और लेस साइट इज ऑलमोस्ट कंप्लीट, राइट? यस सर। सो जैसे मैंने बताया था आप लोगों को, आई रिक्वेस्टेड टू ऐड सम कंटेंट और सम लिटिल लेंथी कंटेंट और 50 और 100 वर्ड्स पैराग्राफ, वो सारी चीजें कुछ ऐड किया क्या आप लोगों ने या नहीं किया? यस सर, आई एडेड। यू एडेड दैट, वन सेकंड। Is it visible, sir? Yeah. I added few lines here and a text image also. And in menu also. This add button. Right. Which will take you to order. Right. Yeah. And there is a form in Let's Chat also. I think you are the admin, so it might not be showing it to you, but yeah, right. Maybe. This mobile mode. Yeah. You asked for this. Ah, color change. Right. Yeah, color change. I did that. So. Right. Fine. Stuck, I guess. I have to change a little bit of size and all. Right. Okay, now, so? Yeah, that's okay. Yeah. Thank you. And you worked on this on publish URL modification, what we discussed yesterday? Yes, it was, I changed it to this only. Fatima Zora 26. Yeah. So why you are keeping this 26, Fatima Zora 26, rather than Coconut Baker? It came from the Gmail account, sir, the first. Right, right. So that's what I explained yesterday. Go to home. Yeah, and then
then go to settings at the right extreme top. Account settings. So this one. Yes, you can change it. Okay. No, you have to put it enter password. Yeah. And then what is the name that? So put it the name that of your company or yeah, Coconut. So don't put underscore. So C has to go as a small. All everything is smaller. Okay. Yeah. Just a space would be fine. No space. No space. Continue. Continue. Okay. Everything is done. Save. All right. So you can go back to edit your site or somewhere. Now refresh this page. Okay. Anyone else or किसी ने कुछ? Assalamualaikum sir. Waalaikum assalam Salwa. Yes sir, I have also done the same. Firstly, I changed the URL into this way. As Sylvia was not getting accepted, I did H and A for hijab and accessories that way. Okay. Then this way, I added some information. I looked through various sites and they were also adding this eye-catching words there for the SEO. So I also chose the words there, similarly for accessories. This done. And vice versa and contact also, I added the option for you said categorize for that I did. This way we can choose option. Right. So this done. Besides this, sir, you told me to edit H1 tags for like each product, right? Yeah. I tried, but what was happening was if I put one thing over like a product, for example, I put here minimalistic ring set. Right. It was done working for it. But when I chose any other category, the same thing was getting repeated all over to every product. Mm-hmm. So I was like, it's wrong. How will it work? So I tried paragraph tag, H tag, like maybe I can vary it, but it didn't work out. Okay. So there is a possibility Wix free version is having some limitation in terms of using the format. There is a possibility. Oh. Well, that might be it, I guess, because I tried so many different variations, like simple text, other text, but it didn't work out. No problem. Okay. That's it, sir. Then besides that, I fixed this also. Right. Everything done. Right. All right. Thank you, sir. No problem. Aur kisi ka kuch hai? We have. Anyone else has something to showcase? Otherwise, we'll ask any one of you to work on Google My Business. Someone having laptop, I'll ask to work on. I think a couple of you have it because I have already created. So multiple things I cannot create that will affect Google My listings as well. Right. So anyways, Wagar. If nothing to showcase by anyone else, then probably we'll go on to Google creation of Google My Business. All right, not an issue. So who will take a lead to start working on Google My Business page? Shahriyar, sir, I'm connected from phone. I can't connect to laptop, internet showing my progress tomorrow. No problem. That's okay. So aap log mein se kaun who can start working, who can start, I'll guide and then you guys can do it. So anyone among you can take a lead or Google My Business ke upar hum log thoda sa kaam kar lenge, because that will
help you to list down on your. Sir, yeah, Fatima. Yeah, कोई अपना स्क्रीन शेयर कर लीजिए एंड देन आई विल गो फ्रॉम देयर. सर्च ओवर है गूगल business.site. Right, so this is the page which comes, right? So this is something that you can create your Google My Listing or business page on Google. So manage now or sign in, whatever you can. Yeah. So type your business. Most likely it is not there. So you have to create your business. Yeah. So type name of the business. Say you had this bakery wala, right? You put your name. The bakery shop, whatever you put it, yeah. It's not there, right? So you can go down, yeah. Click on that. You can have a gap in that. Coconut Baker, you can have a gap proper. I'm like B as a capital, C as a small letter that you can put in. Right, so click on it, yeah. Now, this is first thing. Now, next business category. You can write it. Okay. Bakery or something. Bakery and cake shop. Yeah. Next. Right. So this, the location will show up in the Google map. So looking for your business. Yeah. Yes. Next. India, then you have to put exact street. Now, why I'm asking you to put exact street? Because there is a possibility Google will send a postcard in a few days time. That code you have to enter to verify your business. So put exact address on this, where Google will send a postcard. And then once you verify that. I didn't make any address. It was just a dummy. Address. Oh, that's okay. Then at which address you can use your postal address. Later on you can actually deactivate it as well, but yeah, you put your actual address where post will come. So on that address post will come, whatever you have written over there. Go at the top, slide little further. Slide little up. Yeah, that's my actual address. Okay, fine. Okay. Next. Right. Do you provide delivery or home or office visit? Right. Provide deliveries, yes. Right. Add the areas. This is optional. The areas where you will be able to provide service. Say, for example, nearby areas. Where you can deliver it. So you can put down any of a near couple of nearby address, nearby location. So where is, yeah. Right, you can put few more, no problem. Charminar, Old City, yeah. That would be fine. Yeah, that will be fine. Next. Can change it later on, I can. Yes, you can. So you can put your phone number. All right. I don't have a website right now. You don't click on it. I have one now. No, that's okay. For Google My Business, then you will be pushed to create this. Okay. Yeah.
Right. Want to update recommendations? Yes, that's okay. Next. Choose a way to verify. Right. Go down. More options. Click on more options. Other options. What it is showing. It is not having any other option except to do this, right? So you have to go with same. Okay. Get a code on this number on text. So a number will come. So probably you will receive SMS. So you just see. Yeah, received. So you just enter it. One second. Yeah. You have 30 seconds left, so you need to be a little fast. Right. Yeah. Next. Yes. Next. Right. So you can set it up when it is closed, when it is open. Okay. Okay. Or you can skip this as well. But it's better. It's better you can put it or skip it, whatever it is. Yeah. Accept messaging. Yeah. Add a business description over here. I can copy from this. Yes. Oh, you can go in a preview format, no? Go in a preview format and then take it. Laptop version, yeah, desktop version. Okay. Yeah. So you can see you have an option to add 1,000 words of approximately 1,000 words over here. So later you can actually add on more. Yeah, you can add photographs. Photographs, whatever you used on your website, Rick's website, you can add it. The icon and all, or no, normal photograph of a bake or icon, whatever you can. Icon, okay. Yeah. जितने आपके फोटोग्राफ्स हैं आप ऐड कर सकते हो इसको. ठीक है. Right. So one next. Is added. Yeah. Next. Okay. You can free advertising credit. You can claim that. That's not a problem. Right. So this is your. Let's go close this. So I'm like, we can go a little later. That's okay. This one. तो ये आपका ये गेट स्टार्टेड और गेट स्टार्टेड कर लो या क्रॉस कर लो इफ यू कैन क्लोज इट या गेट स्टार्टेड यू डोंट हैव एनी ऑप्शन गेट स्टार्टेड ओके नाउ हियर इज व्हाट यू कैन सी गो टू द लेफ्ट साइड ऑफ द राइट होम इज देयर सो यू कैन ऐड फोटो गो एट लिटिल टॉप यू कैन ऐड योर लोगो एंड आइकॉन द मोमेंट यू गो टू ऐड फोटो हियर एट द हियर ऐड फोटो It will ask to add photo or videos. Okay. It will ask to add a logo. So choose a photo of a logo. First one, logo. Okay.
Yes. So you can drag a little bit here, there, and then try to see. हाँ ठीक है. Yes. That logo. So this is your logo, right? Then you can add video or add photos that you can do later. Okay. Okay. So this is done. Now go to plus. Go to plus, which is written at the right extreme corner. Yeah. So here you can actually update post. Any post that you can update, right? So what you have, what you can do, you can add, select a photo from your computer. It also gives you some option to write a text about any photograph that you are putting up. Yeah, you can choose. You can choose any, because that photograph you have already. First one you have already. Yes, sir. Right. So likewise, you can do that. Now, the moment you added the first photograph at the extreme right side, you can see there is a view of two persons have already viewed this, right? How come? How come? I'm like the because. The kind of is it visible to people? It's public. You verified it, right? You verified it right now, right? Okay. So now you go to left side, which is post you are already done. Then you have info. Okay. So info, you have already added these things. You have added some things. You can add ours. You can add your website also. You can add Wix website as of now. Menu. You can add menu. Right, from business or accessories, all these things that you can add, right? Planning option or payment options or service options, whatever it is. Then you can have, you get an option to add menu also, right? Food ordering is there, you can do that. If it is not there, you need not to worry about it. So this is how you will be able to update your website, right? Okay. So this is your Google My Business. Google My Business, you have this account which is ready. Now you can also go to the next side or left side, right? And then you can see other things also to be reviewed. Now this is the way by which you can also invite people to add reviews for your business listing. So the way that you see on Google that there are some reviews option which are coming, that is possible for the people. You have added a Google My Business on Google My Business. They have updated some of the accounts, right? So you can edit, or you can accept payment also using this particular platform, right? And then this works as a normal. So once you fix in everything, then there is a possibility you will be able to use this also for your promotion. Okay. नीचे जाएं आप, नीचे जाएं. So ये website पे click करिए आप. Close it. Yeah. So what happens? Get started. Right. So pick a theme from your website. So the way that you have done Wix का किया, उसी तरह से यहाँ पे भी आपको कुछ themes मिल जाएंगे, right? Okay. But it is not as friendly as Wix में या दूसरे website पे. It will go very stagnant. मतलब बहुत ही simple website. So only thing is like you'll be able to create something. So you can do create post. Menu, all these things you can edit, and then once you publish it, okay. You can यहाँ पे देखो आप ऊपर जो आ रहा है ना coconutbakers.businesssite आ रहा है ना, right? Yes, sir. Right. So you can publish it. Once you publish it, so you will be able to open this as your website on Google My Business. So if you publish it, so it will be visible. It will be there as a Google free website. So this free website can be used for Google ad promotion and other things that we can use. Okay, so can you? Yeah. Showing the price also. No, that is for the domain. That is for the domain. In case you want to buy the domain, you can. Otherwise, there is no problem at all. You can just go to publish. From the credits we claim just now. No. You cannot buy from there. Using credits, you can advertise on Google. Right, okay. But you cannot buy domain. So if you do the publish button, you can do the publish button later on. You can edit it as well. Yeah. Save.
Right. Visit view website. Okay. Okay. Wow. तो अब आपको क्या करना है, ऊपर आप जैसे आप थोड़े से मेन्यू ऐड कर सकते हैं, कंटेंट ऐड कर सकते हैं, इमेजेस ऐड कर सकते हैं, राइट, कॉन्टैक्ट अस जो कि आपका एड्रेस था, गेट अ कोट, गेट डायरेक्शन, सो गेट अ कोट पे आप एडिट दिस, यस यस यस, गेट अ कोट पे जाओ आप, ऊपर मेन्यू में जो है गेट अ कोट, ओके, राइट, सो यू गेट फॉर्म, प्री डिफाइंड फॉर्म एज वेल, राइट, सो ऑन सबमिशन इट विल गो टू यू. तो इस तरह से आपका ये हो जाता है. तो अब जब आप ये गूगल पे भी फ्री वेबसाइट आपका बन जाता है, सो इट बिकम्स इजी फॉर यू टू यूज दिस फॉर प्रमोशनल पर्पस. सो दिस इज बेसिकली फॉर एवरीवन, कि इवन इफ यू हैव अ वेबसाइट विच इज प्रोफेशनल वेबसाइट अवेलेबल, बट ट्राई टू मेक दिस वेबसाइट ऑन गूगल माई बिजनेस, बिकॉज इट रैंक्स वेरी फास्ट इन गूगल. Right. Okay. It ranks very fast in Google and it gives good clicks and others. So whatever the changes that or whatever the updates that you will be doing as an as an image, it will automatically start displayed over here. So you can go to Google My Business. You can go to Google My Business. Close this. Promote your website. Yes, sorry. Add more photographs. Add more photographs. So describe your business offerings or add more photographs. So add more photographs. आपने already कर लिया था. Right, so describe your business, so about or something like that. ठीक है, आप rewards, a brand, ad, opening dates, view on the search map. Right, you can see, go down, थोड़ा सा आप नीचे जाइए. यहाँ पे view in a Google search, how it will appear in the Google search. Right, you can see that. Okay. राइट साइड में देखो आप, राइट साइड में, तो इज दिस वाज द लिस्टिंग दैट यू हैव पोस्टेड, यस, राइट, सो दिस इज हाउ इट विल अपीयर. नाउ यू कैन एडिट इट, यू कैन डू मेनी थिंग्स. ठीक है, वेबसाइट पे okay. तो आपके इस वेबसाइट पे चला आएगा. सो यू गेट एन ऑप्शन टू एडिट ओवर देयर एंड ऑल पोस्ट व्हाटएवर यू आर पोस्टिंग दैट विल बी विजिबल ओवर हियर. You can send this on your, so this is the description that you have kept in, right? From Coconut, yes. Right? So you can update this, you can make changes, and then this will start also ranking Google. Okay. So aapke paas option ye hai ki aap free use karte hue bhi, aap bahut sare changes karte hue, aur ye jo address hai Google My Map, Google Maps pe bhi ye visible ho jayega. Aap usko open kariyega to aapko वहां पे गूगल मैप्स पे भी वो विजिबिलिटी आपको दिखाएगा. राइट, नाउ यू हैव एन ऑप्शन टू अपडेट द कवर पेज. जैसे आपको नॉर्मल बिजनेस के अंदर है, आपने फेसबुक में कवर पेज यूज किया था, वैसे ही आप यहाँ पे भी कवर पेज को आप अपडेट कर सकते हो. सो ऑल दीज थिंग्स यू विल गेट इन, कहाँ पे आपको मिलेगा ये, आपको जो गूगल माई बिजनेस जहाँ पे हम लोग सेट कर रहे थे वहीं पे आपको लोगो आइकॉन भी आ गया आपका, ये देखिए. राइट, सो दिस इज हाउ इट इज ईजिएस्ट वे to have a website listed in Google and then you can start selling your product or start reaching out to your people. Now this you get also an option to share on a WhatsApp or other platform, you can also start sharing. Ab yahan pe kya kya hai, add place phone number. So the concept of add places phone number means in case you have any landline number you can do that. तो अगर लैंडलाइन नंबर अगर आप अपडेट कर रहे हैं तो देर आर टू वेज ऑफ वेरिफिकेशन. वन इज दे विल सेंड अ कोड दैट यू हैव टू एंटर ऑन कॉल, और दे गूगल कस्टमर सपोर्ट कॉल्स एट दैट पर्टिकुलर नंबर, एंड देन यू हैव टू वेरीफाई व्हाट कोड दैट दे आर यूजिंग. सो दे विल से सम 4-digit और 6-digit कोड ऑन कॉल दैट यू हैव टू एंटर, सो दैट यू वेरीफाइड लैंडलाइन नंबर ऑल्सो. सिमिलरली बिजनेस आवर्स, इट्स नॉर्मल टेलीफोन नंबर. इस तरह से आप अपने बिजनेस प्रोफाइल को पूरा सेट कर सकते हैं, एड योर, सो इफ यू आर क्लोज ऑन पर्टिकुलर डे, इफ यू आर ओपन, यहाँ पे आप फोन नंबर, क्लोज ऑफ फोन नंबर फॉर योर फॉर प्रोडक्ट्स एंड अदर थिंग्स दैट यू कैन अपडेट. ओके, ये सारे ऑप्शन आपको मिल जाएंगे. और यू गो टू गूगल बिजनेस पेज जो आपने बनाया था अभी, जो एक वेबसाइट का एक टैब जो खुला हुआ होगा राइट साइड में एट द एक्सट्रीम राइट साइड. आप फोन तुम्हारा फ्री और ऊपर, हाँ,
व्यू वेबसाइट. सो ओवर हियर आपको जो यहाँ पे जो कोकोनट बेकर्स लिखा हुआ आ रहा है, राइट, यू कैन पुट ए स्लाइडर, यू कैन पुट सम काइंड ऑफ ऑप्शन ओवर हियर. तो ये आपको एडिट वेबसाइट के ऑप्शन में आप लोगों को मिलेगा. ओके okay. इस तरह से आप इस पेज को भी कंप्लीट कर लीजिए, और once you complete this, then probably we will go for keyword analysis, putting up some content. तो यहाँ पे आके आप कुछ कंटेंट और वो सारी चीजें, आप ये कॉपी रिव्यूज हैं या फिर एडिट, एडिट में जाएं आप, लेफ्ट साइड में देखिए एडिट लिखा हुआ आ रहा है, नहीं और थोड़ा सा नीचे आइए, हाँ थीम के नीचे, थीम के नीचे टेक्स्ट. सो यू कैन ऐड इमेज ओवर हियर, यू कैन पुट अ कोट, जो भी आपको बेकरी इन हैदराबाद, तो सिर्फ बेकरी इन हैदराबाद लिखना है या फिर कुछ और आपको एडिट करना है, तो वट एवर यू विल एडिट दैट विल गो एज अ डिस्क्रिप्शन ऑफ दिस पर्टिकुलर वेबसाइट. समरी इन हेडर, समरी इन बॉडी, सो ऑल दीज ऑप्शंस ऑल ऑफ यू विल गेट टू एडिट इट. नाउ गो टू मोर, ठीक है, गो टू मोर, अपडेट साइट नेम, बाय कस्टमर वेबसाइट नहीं करना. अगर आपको इस पेज को अनपब्लिश करना है, सो यू गेट एन ऑप्शन टू अनपब्लिश इट, राइट. So this will not all the save changes. Yes. So it will be unpublished. So people will not be able to see this particular page. Okay. It will remain there in your business account, but people will not be able to see that. Right. Tips for getting customers, वो छोड़ दीजिए, आप नीचे आ जाइए आप थोड़ा सा. यहाँ पे languages you can choose it, you can edit languages, whatever it is. Now you can see right side में आपको दिखा रहा है, website is live. Above images on the right side you can see that website is live. ठीक है. So this is visible to the public. Now if you unpublish it, then it will not be visible to the public. Okay. Okay. यहाँ पे third option जो है ना unpublish, if you will click on it, then it will not be visible to the public. तो इसी तरह से आप themes पे जाके आप themes को modify कर सकते हैं, header डाल सकते हैं. Click on themes. Yeah. Any theme that you can choose. Right now first theme you have chosen first theme. Right. Yes. But right. So later on you can choose anything. तो इस तरह से करके आप लोग अपने वेबसाइट को एक एक नया फॉर्मेट है, इस चीज को आप लोग कर लीजिए और उसके बाद थोड़ा सा इसको ऑप्टिमाइज कर लीजिए. द वे दैट यू गाइस हैव स्पेंड सम टाइम ऑन जैसे विक्स के लिए किया है, तो यहाँ पे आप अपने प्रोडक्ट के इमेजेस भी अपलोड कर सकते हो. ओके, यू कैन अपलोड प्रोडक्ट इमेजेस, मोर फोटोग्राफ्स, शेयर योर वेबसाइट्स, सेंड साइट टू योर कस्टमर्स, टू योर फ्रेंड, राइट, प्रमोट योर साइट ऑन गूगल. प्रमोट योर साइट ऑन गूगल तो वो तब आएगा जब आपका गूगल पेड एड की हम लोग बात करेंगे, राइट. बट रेस्ट ऑफ द थिंग्स आप लोग इसको थोड़ा सा कंप्लीट कर लीजिए, जिसमें ओपन आर्स हैं या फिर जैसे अभी आपने देखा कि डिस्क्रिप्शन ऑफ द साइट आ रहा था, जैसे यहीं पे आ रहा ना हेडलाइंस, कोकोनट बेकर है, कोकोनट बेकर्स के आगे आप हाइफन डाल के नीचे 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 आइए और नीचे आइए, गेट कोट के साइड में, हाँ टेक्स्ट जहाँ लिखा हुआ है ना हेडलाइंस, ठीक है, आप बेकर्स के राइट साइड में हाइफन डाल के, स्पेस हाइफन डाल के वहां पे कुछ भी आप प्रोमोशनल चीज लिख सकते हो, राइट, बाय फ्रेश बेकरी, फ्रेश केक्स ऑनलाइन और समथिंग लाइक दैट. राइट, और यहाँ पे डिस्क्रिप्शन में जो है आप कुछ और लिखिए, डिस्क्रिप्शन में यू डिफाइन इट, बेकरी इन हैदराबाद की जगह पे कुछ और आप डाल सकते हैं वहां पे, ठीक है, होममेड केक्स और समथिंग लाइक दैट इन सो एंड सो लोकेशन हैदराबाद, फ्रेश How would this be? Yeah, that is fine. But यहाँ पे क्या है कि आप location भी आप डाल सकते हो from coconuts, तो भी है coconuts bakers hyphen whatever the location that you have. So say you are located at XYZ place, that place followed by okay. Hyderabad, that place followed by Hyderabad. Okay. Hyphen location say probably wherever it is, Faisalabad or whatever you can say. Hyderabad, space Hyderabad, space Hyderabad. H capital. Right. Saidabad का SB capital कर सकते हैं आप. Right. Now summary also header. So
So you get a summary of header. Okay, summary of header. Personalize the header with your summary section. So यहाँ पे आप कुछ content डालिए and then see where it goes. Similarly, summary on the this bottom. This here. Yeah. Okay. So आप यहाँ पे जो variety of cakes हैं उसको भी आप लिख सकते हैं. ठीक है. तो इस तरह से आप अपने पेज को अपनी चीजों को आप थोड़ा सा ऑप्टिमाइज कर सकते हैं. अबाउट में है या मेन्यू के अंदर आपने कुछ अगर डाल रखा है तो वहां से आप पिक कर लीजिए. हाँ बिल्कुल. फ्लेवर फ्लेवर्स का देख लीजिए स्पेलिंग. आई थिंक इट इज ओके. ठीक है. यू हैव टू राइट इंटर 40 और फ्यूअर वर्ड्स राइट. Red velvet, okay. तो ये आपको थोड़ा सा यहाँ पे ऑप्शन मिल गया. उसी तरह से समरी ऑन द बॉडी आप यहाँ पे थोड़ा सा और डिटेल कर सकते हो. आप पूरा का पूरा I can check it here directly. It's syncing. Yeah. You have to update it. You have to update it. So unless until click publish first. Yeah, publish first. So unless until you don't edit it, तो ये पूरा का पूरा accept नहीं होगा. तो एडिट करने के बाद ऊपर जो आपको टिक बटन है ना उसको ओके दिस वन गेटिंग. तो आपको क्या है यहाँ पे आपको बाकी चीजें भी आ जा रही हैं और यहाँ पे एड्रेस आ जा रहा है. एड्रेस इट इज बीइंग टेकन बाय गूगल डायरेक्टली. यस ठीक है. तो इस तरह से आप चेंजेस वहां पे करोगे ये इफेक्ट हो जाएगा. सो व्हाट एवर यू विल बी मेकिंग चेंजेस इट विल गो डायरेक्टली. ठीक है. फिर आप जो है ठीक है. अब यहाँ पे आपको ऑप्शन आ रहा है एड इमेजेस. सो यू कैन अपलोड फ्यू मोर केक का कुछ और इमेजेस अपलोड कर दीजिए आप. हाँ ये सब भी अपडेट कर दीजिए. एक एक करके क्लिक कर लीजिए. ठीक है. ये ऐड हो गया. हाँ ठीक है. इनमें से कुछ ऐड कर लीजिए. राइट. सो यू विल गेट योर गैलरी इज गेटिंग रेडी. यस सर. ऐड इमेजेस योर गैलरी इज रेडी. और उसके बाद इन इमेजेस के आप कंटेंट भी आप क्रिएट कर सकते हैं. यू कैन ऐड कंटेंट ओवर लाइक पोस्ट. पोस्ट लाइक पोस्ट. इमेज अपलोड किया उसके नीचे उसका डिस्क्रिप्शन किया दैट आल्सो यू कैन पब्लिश इट. तो दिस इज हाउ योर थिंग्स आर गेटिंग रेडी. अब जैसे आपने जो समरी लिखा था ऊपर ऑल फ्लेवर इससे रिव्यू से नीचे ये जो आपका कैपिटल राइट कॉमा के साथ आपने लिखा था दैट इज कमिंग ओवर है. सिमिलरली इफ यू डिफाइन दैट पर्टिकुलर पेज वाज और डिस्क्रिप्शन आ रहा था उसको अगर आप डिफाइन कर देंगे तो वो यहाँ पे आ जाएगा. सो व्हाट यू गेट अ पैराग्राफ ऑप्शन टू राइट डिस्क्रिप्शन. तो वहां पे अगर आप कपकेक्स के बारे में फ्लेवर्स के बारे में रेड वेलवेट के बारे में थोड़ा सा अगर आप डिटेलिंग करना चाहें तो वो भी आप डिटेलिंग कर सकते हैं. राइट. एंड यू कैन ऐड स्पेशल इमेजेस स्पेशल कैरेक्टर जैसे किसको किसको कहते हैं ना कि जो स्माइलीज होते हैं इमोजीज वो सारी चीजें भी आप वहां पे ऐड कर सकते हैं. राइट. तो ये यू विल गेट लॉट ऑफ ऑप्शंस टू डू दैट. तो इसको आप व्यू वेबसाइट करिए. अब आप इसको व्यू वेबसाइट करिए. सो यू कैन सी दीज थिंग्स आर गेटिंग चेंज. तो ये जो स्लाइडर इमेज आया है ऊपर थोड़ा सा ऊपर जाए ये जो इमेज है इसको भी आप चेंज कर सकते हैं. राइट. यू कैन मेक चेंजेस ऑन दिस इमेज. ठीक है. इसकी जगह पे आप अपना स्लाइडर जो आपका फेसबुक का कवर पेज बनाए थे या कुछ भी है वो चीज आप डाल सकते हैं. और नहीं तो यहाँ पे आपको डिटेलिंग वो आ गया. इसके बाद यहाँ पे जो डिस्क्रिप्शन आप लिखेंगे वो डिस्क्रिप्शन आएगा यहाँ पे. राइट. जो अभी गूगल माय बिजनेस के अंदर हम लोग चेंज कर रहे थे जहाँ पे उसके नीचे एक डिस्क्रिप्शन का ऑप्शन आया था उसको जब आप करेंगे तो वो आ जाएगा. आप नीचे आइए.
यहाँ पे आपकी गैलरी बन जा रही है. Then you have contact us with the map and then address and everything will come over here, right? Get direction, so it is available on get direction. अगर यही चीज अगर कोई मोबाइल पे खोलेगा तो call now, it is a tell functionality which is already embedded, so automatically it will go on a calling format. Okay. How to view this for mobile version? It will only use this coconut-business.business site. You put that on the mobile, it will open in the mobile version. So there is a no option of preview on mobile version. It is mobile friendly, so you will it will open in that format. अब आप Google My Business पे हाँ you can put this and then you can open on your mobile. That's not a problem. वैसे आप right click करके इसको inspect करके भी देख सकते हैं on the mobile version. You can do that. Right, इसको आप उसका रिजोल्यूशन को आप चेंज कर लीजिए जैसे भी करना है. ऊपर डायमेंशन प्रीव्यू आता है ना. हाँ दिस इज व्हाट. हाँ इसको थोड़ा सा नीचे स्क्रॉल कर लीजिए. राइट. इस तरह से आप इसका डायमेंशन को थोड़ा सा आप 50% की जगह पर 25% या कुछ कर लीजिए आप. सो यू कैन गेट टू नो अबाउट व्हाट एग्जैक्टली हाउ दिस फॉर्म दैट यू हैव क्लिक्ड ऑन. तो फॉर्म को आप क्लोज कर लीजिए ऊपर जाकर यहाँ पे. हाँ okay. इस तरह से आप मोबाइल वर्जन भी आप देख सकते हो. ठीक है. और जो आपका कॉल का वर्जन है नीचे जाएं आप. ठीक है. कॉल वाला आप पर यहाँ पे नहीं. ठीक है. यू कैन क्लिक ऑन दैट. दैट विल टेक यू बिकॉज आप डेस्कटॉप पे खोल रहे हैं तो ये मेक अ कॉल फ्रॉम आपका जो फोन है या योर फोन वॉट एवर इट इज. सो दैट इज एक्चुअली शोइंग इट. So this is more or less completely mobile friendly. ये बहुत ज़्यादा options तो नहीं रहते इसमें like Wix or any other free platform, but it is as good as creating a business profile and getting listed on very fast track in Google. तो इस तरह से हम लोग अपने business web page को बना सकते हैं. आप जरा सा इसमें जाएं ये page की website से पहले जहाँ पे आपका जहाँ से हाँ उसको click करिए आप. ठीक है. अब होम पे चले जाएं. इसके होम पे जाएं. राइट. सो यू गेट लॉट ऑफ ऑप्शंस टू क्रिएट ओवर हियर. फिनिश सेटअप ऐड अभी नहीं कर रहे हैं. ठीक है. नीचे जाइए आप. थोड़ा सा नीचे जाएं आप. ठीक है. सो ट्राई टू सर्च ऑन द गूगल अभी नहीं आया होगा. कितने व्यूज आए हैं ये यहाँ पे आपको पता चल जाएगा. ओके. ऐड फोटोज ऑफ योर मेन्यू. शेयर रिव्यूज फ्रॉम. यू कैन आस्क पीपल टू शेयर रिव्यूज एज वेल. राइट. पेंडिंग एडिट्स अगर कुछ है तो. और भी complete your business profile में देखिए आपका 55% business profile complete है. This has to be more or less 100%. तो add logo already आप कर चुके हैं तो उस पे जाके फिर वहाँ पे भी click कर सकते हैं आप. add logo, add business hours. So what I am saying to all of you guys, इसको पूरा का पूरा set कर लीजिए. Once it is complete, it will be very good for driving some kind of business towards this. Now install from Google Pay, Google Play और App Store. तो ये आप अगर manage करना चाहें तो आप अपने mobile से भी इसको manage कर सकते हैं. That is the good part of it. ठीक है. अब इसको आप address को click करिए. ऊपर जो ये जो three bars आ रहे हैं Google My Business Profile आ रहे हैं ना ऊपर वहाँ पे click करिए. Right. Click on that. Double click on it. ठीक है. ये जो address आ रहा है उस पर क्लिक करिए आप. Coconuts. Yes. Right. So that is basically वहाँ पे क्लिकेबल बिजनेस प्रोफाइल. यहाँ पे आप बिजनेस प्रोफाइल आप शेयर भी कर सकते. सो पॉइंट इज यू कैन एक्चुअली यस क्लिक ऑन देयर क्लिक ओवर देयर. तो यहाँ पे आप ऐड कर सकते हैं. यहाँ से क्रिएट पोस्ट कर सकते हैं. क्रिएट पोस्ट आप पे जाए. क्रिएट पोस्ट पे. राइट. तो आप कोविड अपडेट्स अगर सेफ एग्जाम्पल ड्यूरिंग दिस टाइम You are delivering it with the safety and all. अगर आप कुछ कर रहे हो तो आप यहाँ पे अपडेट दे कर सकते हो. ठीक है. ऑफर्स पे चले जाओ. ठीक है. अपडेट योर स्टेटस. सिमिलरली ऑफर्स पे जाके आप क्या कर सकते हो. यहाँ पे फोटो एक कोई भी फोटो अपलोड करो आप. कोई भी फोटो आपके बेक प्रोडक्ट का कोई एक फोटो अपलोड करो आप. यस. ओके. अब नीचे आप यहाँ पे ऑफर टाइटल दे सकते हो. Avail so and so. ठीक है. Avail 20% discount on your first order. कुछ भी कर सकते हैं.
ठीक है, नीचे जाइए. When it is starting from, ठीक है, starting from, starting date, that you can see. Say for example, it is starting from today. It will end on 14th or 15th of January. ठीक है, या 18th तक भी करना है आप कर लीजिए. ठीक है, then you can see the preview. You can see the preview. Preview, preview, preview. Left side of that. वहीं पे नीचे जाएं आप. Preview, left side of it. Publish के left side में preview button है. Right. So, आप प्रीव्यू क्लिक कर लीजिए या पब्लिश कर लीजिए, सो इट विल गो. वन सेकंड. ओके सॉरी, इट वाज अ हिडन. नो प्रॉब्लम. ओके या नो प्रॉब्लम. तो आप इसको पब्लिश कर लीजिएगा. सो दिस विल, दिस इज हाउ इट विल बी विजिबल फॉर द पीपल. इफ यू पब्लिश इट, इट विल गो, इट विल गेट पब्लिश. ठीक है, तो ये हो गया. अब फिर से क्रिएट पोस्ट पे जाएं आप. क्रिएट पोस्ट पे फिर से जाइए आप. सॉरी वन सेकंड. नो प्रॉब्लम, नो प्रॉब्लम. क्रिएट पोस्ट. ठीक है, अब कोई प्रोडक्ट के बारे में, तो आप प्रोडक्ट्स पे जाएं. ठीक है, कोविड के बाद ऑफर है, फिर प्रोडक्ट्स हैं. और भी राइट साइड में स्क्रॉल करिए आप. राइट साइड में ऊपर ही, ऊपर ही. राइट, यहाँ पे व्हाट्स न्यू इवेंट. सो प्रोडक्ट पे जाके आप यहाँ पे प्रोडक्ट पे जाएं. प्रोडक्ट पे जाइए. प्रोडक्ट यहाँ पे जाके आप थोड़ा सा ऊपर स्क्रॉल करें. यहाँ पे आप इमेज अपलोड कर सकते हैं, प्रोडक्ट नेम अपलोड कर सकते हैं, कैटेगरी अपलोड कर सकते हैं, प्राइस अपलोड कर सकते हैं. सो यू विल गेट, इफ यू स्टार्ट अपलोडिंग योर प्राइस एंड अदर थिंग्स आल्सो ओवर हियर, ये पूरा प्रोडक्ट डिस्क्रिप्शन, प्रोडक्ट प्राइस, ये सारी चीजें आपके बिजनेस पेज पे आना शुरू हो जाएंगे. एड ए बटन, वहां पे क्लिक करिए आप. एड ए बटन पे क्लिक करिए आप. ठीक है, यू गेट अ बटन टू ऑर्डर ऑनलाइन, बाय, लर्न मोर, गेट ऑफर. So whatever the button that you will be putting it, वो आपके post में आ जाएगा, फिर आप publish कर सकते हैं. Can add multiple buttons. Yes, you can add multiple buttons. Okay. इसी तरह से what's new पे जाएं, what's new पे जाएं आप. ठीक है, what's new पे आपको बहुत ही limited option रहता है. आप यहाँ पे product upload करिए, product upload करिए, कोई भी एक, कोई दूसरा product जो कि अभी तक आपने upload नहीं किया है. छोटा सा कोई भी cake आप upload कर लीजिए, which you have downloaded it. Yes, you can put this one. Okay. This one? हाँ, you can put this. ठीक है, अब ये आ गया. अब राइट योर पोस्ट. तो यहाँ पे आप इमोजीज, स्माइलीज, जितने भी चीजें, आप कोई भी चीज अपलोड करो. यहाँ पे कोई इमोजी या कुछ भी कॉपी करके आप पेस्ट कर सकते हो. यू कैन पुट, से फॉर एग्जाम्पल, राइट अ पर्टिकुलर डिस्क्रिप्शन, और फिर उसके बाद आप कहीं पे टिक मार्क, कहीं पे फोन आइकॉन, कहीं हॉट केक्स करके अगर करना है, तो जिस तरह से फ्लेम निकलता हुआ इमोजी रहता है, उस तरह की चीज आप यूज कर सकते हो आप यहाँ पे. ठीक है, और नीचे जाएं आप, न्यू के अंदर, न्यू, सॉरी नॉन, नन नन, उसी में नीचे, हाँ, ऐड ए बटन. तो यहाँ पे आप बुक नाउ, ऑर्डर नाउ, बाय, लर्न मोर कर सकते हो आप. लर्न मोर करने के बाद, सेफ एग्जाम्पल, ऑर्डर, लर्न मोर करिए आप. ठीक है, लर्न मोर करते के साथ यहाँ पे कह रहा है लिंक योर वेबसाइट. तो आप विक्स वाले पे भी कनेक्ट कर सकते हैं, और आप इस पेज पे भी कनेक्ट है. तो आप विक्स वाला जो बटन, हाँ, तो लर्न मोर, आपका जो विक्स साइट आपने बनाया है अभी, उसको भी यहाँ पे क्लिक कर सकते हैं, डाल सकते हैं. एंड वंस यू पब्लिश इट, व्हाट विल हैपन, पीपल विल बी एबल टू सी दिस केक फॉलोड बाय दीज डिस्क्रिप्शंस. हाँ, इसको आप ले लीजिए. हाँ, ये नहीं, पूरा नहीं, पूरा नहीं, बस ये विक्स साइट बैनर तक ले लीजिए. राइट, यू कैन पुट इट ओवर हियर. राइट, एंड देन यू कैन पब्लिश इट. Publish it. View post. Yes, click on it. Close कर दीजिए इसको. I think it is overlapping with this. Right? हाँ, close कर दीजिए. यहाँ पे आ जाएगा. Alright. तो यहाँ पे learn more, जैसे आप देख रहे हैं आप right side नीचे, learn more पे क्लिक करिए. Learn more पे क्लिक करिए. So it will take you to the Wix site. Oh, yes. Right. So you can link your free website, Wix site, to Google and then Google to free. Right. So ये आपको option मिल जाता है. And this is how all of you have to do. ठीक है. तो हम लोग थोड़ा सा stop करेंगे. ठीक है. आप stop कर लो फातिमा. Okay, thank you.
Right. So to everyone, so have you guys seen the way that Fatim has actually gone through this Google My Business, फिर वहाँ पे एक free website बना, फिर उसके बाद कैसे post को customize करते हैं, कैसे उसको फिर आप link कर सकते हैं. You guys are able to understand that? Have you seen that? Yes, sir. It was quite interesting. Right. तो अब क्या है कि actually क्या है, इस process से आपका जो location है वो immediately Google के अंदर, क्योंकि जैसे फातिम ने जैसे ये किया अभी कि उसने फोन पे जो कोड आया उसने वेरीफाई किया. सो दिस इज अ वेरीफाइड. देर आर टू थ्री ऑप्शंस बाय विच यू कैन गेट अ वेरिफिकेशन. अब जैसे अगर आपको यही चीज अगर आप मिडिल ईस्ट में कर रहे हो, फॉर एग्जांपल वी वर डूइंग समटाइम्स बैक फॉर दुबई. सो दुबई के अंदर जो पोस्टल कोड आता है, बिकॉज देयर नथिंग कॉल एड्रेस इज क्वाइट कंप्लीट, वहां पीओ बॉक्स नंबर पे ज्यादा काम होता है, राइट. सो पीओ बॉक्स नंबर पे बाज मौके पे गूगल का जो पोस्ट कार्ड है वो पहुंचता है, बाज मौके पे नहीं पहुंचता. तो वो क्या करते हैं, दे आस्क यू टू सबमिट लैंडलाइन नंबर, राइट. द मोमेंट यू सबमिट अ लैंडलाइन नंबर, ए कॉल विल बी जनरेटेड टू दैट लैंडलाइन नंबर, और वहां पे कॉल आएगा और गूगल की तरफ से आएगा, एंड दे विल टेल यू 6-digit code दैट यू हैव टू इंटर इन वेरिफिकेशन. ये उन कुछ जगहों के लिए है जहां पर कि पोस्टल उतना एक्टिवेटेड नहीं है. फॉर इंडिया वी हैव ऑप्शन ईदर ऑन फोन नंबर, ऑन मोबाइल नंबर वेयर इट सेंड्स कोड, फॉलोड बाय दैट अगर आप कंफर्म बाय पोस्टल कर रहे हैं तो दे विल सेंड इन 2 weeks टाइम समटाइम्स, और समटाइम्स लिटिल लॉन्गर, समटाइम्स लिटिल लेसर. आपको पोस्टल कोड आता है, उस पर 6-digit code होता है, वो आपको यहाँ पे वेरीफाई बिजनेस में जाके आपको वेरीफाई करना पड़ता है. तो इस तरह से आप एक फ्री का गूगल के अंदर आप क्रिएट कर लेते हैं. एंड एज यू कैन सी कि जैसे फातिम जब कर रही थी तो वहां पे 2000 का आपको कूपन मिल रहा है, बट इसका थोड़ा सा कंडीशन कभी कभी ये लगाते हैं कि एटलीस्ट यू हैव टू स्पेंड 500 rupees ऑन गूगल, देन यू कैन अवेल 2000 rupees. बट समटाइम्स इट इज स्ट्रेट वे फ्रॉम द फर्स्ट लेवल ओनली, कि आप कोड यूज करो और गूगल पे आप एडवर्टाइज कर सकते हो, राइट. बट दिस हेल्प्स अस टू क्रिएट, यानी हम अपना कॉल कैंपेन, जितना भी हमको गूगल का पेड कैंपेन लर्न करना है वो हम गूगल माई बिजनेस के जो पेज पे है, जैसे kukunut-bakery.business.site करके आपका पेज बन गया. अब इसको आप शेयर करो, रिव्यू लो, सब कुछ करो, और वहां पे जाके जब आप एडिट कर रहे हो प्रोफाइल, तो जहां वेबसाइट का एड्रेस आता है ना, वहां पे आप अपने विक्स के वेबसाइट के एड्रेस को भी आप ऐड कर सकते हो, या जो भी आपका कमर्शियल वेबसाइट है उसको आप ऐड कर सकते हो. व्हाट विल हैपन, पीपल विल गो ओवर देयर. जैसे फातिम कर रही थी तो वहां पे वेबसाइट पे क्लिक किया तो विक्स की वेबसाइट पे चला गया, या फिर वेबसाइट अगर कुछ भी आप नहीं ऐड कर रहे हो तो बिजनेस जो गूगल माय बिजनेस पे वेबसाइट बनाए उस पे आपका चला जाएगा. तो इस तरह से करके आप लोग सब, चूंकि ऑलरेडी मैं क्यों ये सबसे बाद में करवाया हूं अभी, वजह क्या है कि अब तक आपके पास बैनर्स, डिस्क्रिप्शंस, कंटेंट, ये सारी चीजें आप लोगों के पास अब तक रेडी हो चुकी होगी. तो जब आप ये सारी चीजों को ऑप्टिमाइज फॉर्मेट में ढंग से अगर आप अपलोड करेंगे गूगल माय बिजनेस पे, तो आपकी वेबसाइट बहुत जल्दी गूगल में रैंक करना भी शुरू कर जाएगी. और जो आप पोस्ट कर रहे हैं उसका प्रॉपरली, अगर फॉर एग्जांपल मान लें कि शहरियार का, शहरियार यू हैव दिस वेबसाइट रिलेटेड बिजनेस, राइट. वेबसाइट वाला है या फिर आपका इवेंट वाला है, कौन सा है शहरियार, योर बिजनेस इवेंट, इवेंट का, इवेंट ऑर्गेनाइजेशन, ठीक है. तो क्या कर सकते हैं कि भाई सेफ एग्जाम्पल जो भी है कॉर्पोरेट इवेंट ऑर्गेनाइजर इन हैदराबाद, या उस टाइप से करके आप कोई एक इमेज अपलोड कर रहे हो, उसका टाइटल, उसका डिस्क्रिप्शन, उस टाइप से करके अगर आप अपलोड कर रहे हो और फिर गूगल में आप सर्च करोगे, तो गूगल में जो इमेज सर्च रिजल्ट्स होते हैं ना उसके अंदर आपका आना शुरू हो जाएगा. एट द सेम टाइम गूगल माई बिजनेस जो पेज बनाए वो भी आपका आना शुरू हो जाएगा. तो यू गेट एन ऑप्शन टू अपलोड वीडियोज, अगर आपका कोई वीडियो है जो कि यूट्यूब पे है आप उसको लिंक कर सकते हैं, तो वो भी आपका रैंक करना शुरू हो जाता है और गूगल में आना शुरू हो जाता है. सो हेयर इज अनदर असाइनमेंट फॉर ऑल ऑफ यू. छुट्टी है, थोड़ा सा एग्जाम्स की भी तैयारी हो रही होंगी, आने वाले हैं आप लोगों के टर्म एंड एग्जाम्स, ठीक है. तो थोड़ा सा टाइम मिल जाए तो बहुत ही आसान चीज है ये गूगल माई बिजनेस. तो आप वहां से जैसे भी ये स्टेप्स अभी फातिम ने किया है, आप लोग सबके सब भी उसको कर लीजिए. कल एक बार रिव्यू कर लेंगे हम लोग, और उसके बाद फिर कीवर्ड सिलेक्शन, SEO ऑप्टिमाइजेशन, उसकी तरफ हम लोग मूव करेंगे. तो आपके पास दो साइट हो जाएंगी जहां पे आप कुछ कीवर्ड्स को यूज कर सकते हैं, कुछ कर सकते हैं, एंड देन वी विल स्टार्ट इंप्लीमेंटिंग इट, ठीक है. यस सर. असलम हैज आस्क्ड, सर कैन वी क्रिएट चैटबॉट. आई एम नॉट वेरी श्योर असलम कि आप ये विक्स से रिलेटेड आप पूछ रहे हो या गूगल से रिलेटेड पूछ रहे हो.
अगर विक्स से रिलेटेड है तो विक्स में ऑलरेडी चैट का ऑप्शन है, गूगल से रिलेटेड है तो गूगल के अंदर एक जब सेटिंग कर रहे होते हैं तो वहां पे एक ऑप्शन आया था वॉन्ट टू रिसीव मैसेज, वहां पे आप यस क्लिक करते हो तो आपको मैसेज आएगा, बट वो चैटबॉट की तरह नहीं, जैसे आपको मैसेज आता है ना ईमेल पे भी उसका मैसेज आ जाता है, और अगर आप ऑनलाइन हो उससे और आप गूगल माई बिजनेस को अपने मोबाइल पे इंटीग्रेट कर रखे हो या इंस्टॉल कर रखे हो तो आपको वहां पे मैसेज आएगा, वहां से आप चैट कर सकते हो। ठीक है, सो सी यू गाइस टुमारो, आई विल बी शेयरिंग दिस वीडियो। सर, डू यू माइंड इफ आई टेक 2 मिनट्स ऑफ मोर टाइम? प्लीज अदीबा बोलिए। नो सर, आई जस्ट वांटेड टू शेयर दिस स्क्रीन विद यू। Yeah, so I too created the website, but I didn't add a different pages like you suggested to others yesterday. Okay. कोई बात नहीं है. This is desktop version. Right. Credence, okay. Credence Academy. हाँ ठीक है, single page website है आपका, right? Yes. Okay. No problem. ठीक है. Services that you are putting up, app development. ठीक है. तो यहाँ पे जैसे आपने जो टेम्पलेट भी चूज किया है ना, तो यहाँ पे वेब डेवलपमेंट जैसे अमाउंट आ रहा है, फिर बुक नाउ आ रहा है, सो यू ट्राई टू कीप इट लिटिल डिस्क्रिप्टिव रादर देन पुटिंग इमेज सॉरी कॉस्ट। रीजन इज यहाँ पे अगर आप इसको अगर आप पैकेज बना रहे हो तब तो ये ठीक है, से पैकेज 1 पैकेज 2 पैकेज 3 फॉर वेब डेवलपमेंट 3 पैकेजेस हैं, राइट। बट अगर आप यहाँ पे आप चूंकि प्राइसिंग और वो सारी चीजें थोड़े से ज्यादातर वेब रिलेटेड बिजनेसेस में नहीं होते, अगर आपका एकेडमी यूज कर रहे हो, एकेडमी का कुछ आपका अलग अलग कोर्सेज के अलग अलग प्राइसिंग है तो वहां पे कर सकते हो। बुक नाउ की जगह पे आई सजेस्ट, जैसे मैंने कहा था, चूंकि आप पेमेंट गेटवे फ्री वेबसाइट वर्जन में आप इंटीग्रेट नहीं कर पाओगे, तो बुक नाउ की जगह पे अगर आप इंक्वायर नाउ का बटन लगाते हो विच विल कम विद ए स्मॉल फॉर्म, दैट यू कैन डू इट, राइट। एंड this is feedback, yes, feedback testimonial, right, contact us form, correct। to yahan pe dekhiye aapne form ke andar maine kaha tha ki aap log jo hai ek field zarur add kariye which is of phone number, so name email id and message, to phone number bhi add kijiye so that you can reach your customer on phone number also, otherwise email pe hi sirf aapko communicate karna hota hai, so it's advised to put phone number also because aapka रीच और एक्सेसिबिलिटी थोड़ा सा बेहतर हो जाता है। ओके तो आप एडिट फॉर्म में जाके ऐड फील्ड्स करिएगा, वहां पे फोन नंबर आता है, फोन नंबर आप क्लिक करिएगा, फोन नंबर ऐड हो जाएगा, एंड देन यू टेस्टेड दैट दिस फॉर्म इज कमिंग टू यू, हैव यू टेस्टेड दैट? नो आई हैवंट। यू टेस्टेड? आई टेस्टेड द चैटबॉट सर, वो काम कर रहा था। हां तो ये भी करेगा फिर, आप अपना मत डालिए कोई, या फिर ठीक है डाल दीजिए कोई नहीं, आप यहां पे डमी है नहीं। हां ठीक है, सबमिट, थैंक्स फॉर सबमिटिंग। तो आपको ईमेल मुमकिन है, आपको ईमेल आ जाएगा या आ गया होगा, दैट्स नॉट ए प्रॉब्लम। और ये सोशल आइकॉन आपने कनेक्ट किया है प्रॉपर्ली? यस सर, आई हैव कनेक्टेड देम, इंस्टा एंड फेसबुक कनेक्ट कर दिया। ठीक है, यस इट इज टेकिंग यू टू योर थिंग, ठीक है, दैट्स ओके। And this is mobile version. हाँ ठीक है, right। अब क्या करने का, जो आपके incomplete चीजें हैं उसको आप complete कर लीजिए। अगर single page website बनाई है तो भी उसके अंदर आपको option आ जाता है, अभी आपने ये जो complete ये किया है आप complete कर लीजिए। जो नीचे आपके pricing वाला है ना, I will suggest to convert that into options। वो options क्या होंगे? वो ऑप्शंस आपको आ जाएंगे। एड स्निपेट का एक ऑप्शन आता है, जब आएगा तो वहां पे बॉक्सी फॉर्मेट में आता है कुछ, ठीक है, तो वो बॉक्सी फॉर्मेट में आप जब ये करेंगे तो यहाँ पे वेब डेवलपमेंट इंस्टेड ऑफ प्राइसिंग इट विल कम विद द डिस्क्रिप्शन, ठीक है, तो आप उसको ऐड करके बुक नाउ की जगह पे इंक्वायर नाउ कॉन्टैक्ट उसका बटन लगाइए ताकि वहां पे फॉर्म खुल जाएगा, एंड देन यू कैन एक्चुअली दैट विल बी हेल्पफुल फॉर यू, ठीक है। तो ये इस तरह से है, और इसको थोड़ा कंप्लीट कर लीजिए, और ठीक है, और अगर आप ऐड कर सकते हैं, इफ यू कैन ऐड मल्टीपल पेजेस आल्सो देन यू डू दैट, अदरवाइज सिंगल पेज का जो है ना, यानी ऐसा अगर सिंगल पेज वेबसाइट भी बना रहे हैं
तो किसी सेक्शन को क्लिक करने के बाद ऐसा नहीं होना चाहिए कि दिस पेज इज इनकम्प्लीट, बिकॉज अगर उस तरह का पेज होगा तो आप पब्लिश नहीं कर पाएंगे, इन द सेंस यू कैन नॉट प्रमोट इट प्रॉपरली, आप ऑप्टिमाइज नहीं कर पाएंगे, पब्लिश नहीं कर पाएंगे, तो जितना बनाए उसको कंप्लीट बनाए। से फॉर एग्जाम्पल देर इज अ पॉसिबिलिटी नो मोर है, तो नो मोर की जगह पे आप कॉन्टैक्ट की तरफ लेके जा रहे हैं या फोन नंबर की तरफ लेके जा रहे हैं, दैट इज अप टू यू, बट कंप्लीट इट। ऐसा ना हो कि इनकम्प्लीट पेज की तरफ आपका कोई लिंक खुल के इनकम्प्लीट पेज तक जाए, ठीक है? ओके सर, गुड। चलिए तो आप लोग इसको कंप्लीट कर लीजिए, जिन्होंने भी कंप्लीट नहीं किया है विक्स को उसको कंप्लीट कर लीजिए, और गूगल माई बिजनेस का जैसे अभी बताया गया, मैं थोड़ी देर से वीडियो शेयर कर लूंगा, आप लोगों के पास वीडियो पहुंच जाएगा, फिर उसको देख के गूगल माई बिजनेस का भी आप लोग क्रिएट कर लीजिए, ताकि कल उसको डिस्कस कर लेते हैं और फिर उसके बाद हम लोग आगे बढ़ेंगे। ओके, ऑल राइट गाइज, देन सी यू टुमारो इंशाल्लाह। और ऑल राइट, ओके, अल्लाह हाफिज़।